नमस्कार स्वागत करुच्ची ओडिया रोषे की आज मुझे शेयर करी ढोकला मु आगुरी आप शेयर कर देती सुजी ढोकला। आज मुझे शेयर करी सुपर सॉफ्ट स्पंजी ढोकला बेसन ढोकला आई ढोकला रेसिपी आप जानवा चाहते भिडियोटी फास्ट लास्ट देखो। जब भिडियोटी आपन भल लगी प्लीज गोटे लाइक कर दिंतु आ कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी करंतु आपण माने आउ क्यों रेसिपी जानिया चाहते कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करि परिबे। आउ चलंतु स्टार्ट करनबा। आज सॉफ्ट ढोकला प्रस्तुत करने मुझे 2 कप बेसन नहीं जाइए आ 2 चम्मच नहीं जाइए सुजी 2 चम्मच कोरा नड़िया इनो आ हाफ कप नहीं जाइए दही एठी अदा आ कंचा लंका छेचिक नहीं जाइए लेंबू भृसंग पत्र आ कंचा लंका एठी मु 1 टेबल स्पून नहीं चीनी आ लुण हाफ टी स्पून हिंग हाफ टी स्पून जीरा सोरिष आ तेल। एठी हमें प्रथमे बाउल रे बेसन नहीं गले एठी सुजी एठी अदा और कंचा लंका छेचिक नहीं थिले दही एठी चीनी ऐड कर दबा लुण एठी मु नहीं जाइए लेंबू गोटे छोट लेंबू नहीं थी 1/2 टी स्पून अच्छी लेमन जूस ऐड कर देले। एबे हमें एठी अल्प अल्प पानी देकी रेडी करी नबा बैटर। एबे एठी हमर एपरि बैटर रेडी हो जाइए। एबे हम एठी इनो नहीं थिले ऐड कर दबा एही परि आपण गोटे मिनिट गोळेबे देखंतु इनोटा पकेया द्वारा बैटरटा फुली जाउची। एठी हमें एबे तेल दे दबा गोटे टीस्पून सब आड़े ग्रीस कर नबा। तेल दबा द्वारा इजिली बाहरी जाए। एबे आमे नेक्स्ट प्रोसेस को जिबे। एठी देख परथिबे आपण पानी बॉईल हो जाइछि अल्प पानी देखि बॉईल करिवे। एठी हम एबे रखि देले एठी मु एबे कवर दे देली 10 रु 15 मिनिट आमे स्टीम होबा को दबा। देखिबे फास्ट 10 मिनिट कि 12 मिनिट रे हेछि कि नै तापरे टाइम बढ़ेबे 15 मिनिट लो टू मीडियम फ्लेम रे ही रखिबे। एठी हमर 15 मिनिट हो जाइछि। एबे हम बाहर कर नेले एठी मो को टूथ पिक नेछि देखंतु एठी सेमिति किछि बैटर लागेनी माने हमर एठी रेडी हो जाइछि। एबे हम गैस फ्लेम ऑफ कर दबा। एठी हमें ठंडा हबा को दबा एटा बाहर को बाहर करनबा। एठी हमर ठंडा हो जाइछि। एबे हमें बाहर करनबा। एठी हम एबे कट करि नबा। कट कला बेला आपण देखि परथिबे ढोकलाटा केते स्पंजी हेछि। एठी हम कट कर देछि। एबे हम नेक्स्ट प्रोसेस को जिबा। एठी मु तेल दे देली 2 चम्मच। एठी हम एबे जीरा सोरिष आउ हिंग कर दबा। कंचा लंका
ये जीरा सोरिष भल फुटी जाइए। मु हाफ कप रु टिके कम पानी ये बड़ी 1 मिनिट हवा देवा। ये छुंक नहीं ऐड करदे। ये ऊपर आम गार्निशिंग करदे नड़िया। ये आम रेडी हो जाइए स्पंजी ढोकला। देखंतु केते स्पंजी है आप निश्चय देखिपे। आपण भी निश्चय घरे ट्राए करंतु और रेसिपी केमिति लागिला कमेंट सेक्शन में कमेंट करी निश्चय जणाइबे। रहूची धन्यवाद।